प्रदूषण से जूझ रहे नोएडा और ग्रेटर नोएडा में बारिश होने से कुछ राहत है। दीपावली से ठीक पहले नोएडा एनसीआर में मौसम ने अचानक से करवट ली, जिससे मौसम सुहावना हुआ है। देर रात हुई झमाझम बारिश से तापमान में भी गिरावट आई है। प्रदूषण से जूझ रहे नोएडा ग्रेटर नोएडा वासियों ने अब राहत की सांस ली। देर रात हुई बारिश से कई सेक्टरों में बिजली व्यवस्था भी बाधित रही है। अभी भी आसमान में काले बादल छाए हुए हैं और मौसम सुहाना है। लोग अपने घरों से टहलने के लिए बाहर निकले हैं।